हेलो दोस्तों, आपका टेक वर्ल्ड में स्वागत है। तो आज एक नए प्रोडक्ट के साथ हम हाजिर हैं। तो आज ये प्रोडक्ट है आपको दिखाते हैं। खोल के यहाँ अमेज़न से आया है। ये जो है वॉशिंग मशीन में डालना है और इससे कपड़े जो है आपके एक तो जो है वो एक दूसरे में फंस जाते हैं, तो फंसेंगे नहीं और कपड़े जो है ये क्लीन होंगे। ये जो है सिलिकॉन मटेरियल का बना है, तो ये सॉफ्ट है। ठीक है, तो सारा जो है एक ही कलर का दिया हुआ है। ठीक है, तो हम इसको चलते हैं, देखते हैं कि कैसा ये